सत श्री अकाल। माई सैल्फ कुलदीप सिंह और मैं गढ़दी वाले नज़दीक पिंड ढोलो बिलोंग करदा। और GSSL प्रोडक्ट मैं जोड़े यूज़ किए सारे प्रोडक्ट जोड़े बहुत ही वधिया। इन्हां विच एक जीर तुलसी हनी प्रोडक्ट जोड़ा बहुत ही ज़बरदस्त आ। मैनू काफ़ी पुरानी खांसी रहिंदी सी और सर्दियों के काफ़ी जोड़ा औखा टाइम पास होंदा सी, काफ़ी दवाइयां जी वगैरह खानिया पैंदियां सी। ਜਦੋਂ ਤੋਂ मैं जीर तुलसी हनी जी खानी शुरू की पीनी शुरू की है, 2 टाइम गर्म पानी के नाल हल्के कोसे पानी के नाल जी लईदी सी। हुण जिहड़ी मेरी खांसी की प्रॉब्लम आ बिल्कुल जी सही हो चुकी है। थैंक यू।